झाड़ियों में भाई आ तो रहा हूँ मैं। जंगल है बिल्कुल ये, जंगल में से निकल के आ रहा हूँ मैं ये क्या है? ये भी वही है, ये भी तो वही अंदर ही लगे हो बस। मेरा पैर में लग रहा है कुछ कट खोल तो दिया ये है। फट रही है तो ये कच्ची थोड़ी कच्ची है ना। काम कर रही है ये बेचारी। फेंक तो नहीं, फेंकने का तो मौका हो रहा है मुझे। छोड़ दो जाने दो। हाँ, ये मार्केट का है। ये हाँ जी, ये कौन सी मंडी जा रहे हैं, हाँ मंडी जा रहे हैं। ये कौन सी मंडी है? आलू मंडी में एक्सपोर्ट क्वालिटी माल सही है। ये उठाओ ठीक है। ओ, मानो रस्सियाँ शस्सियाँ जंगल वो टार्जन की तरह घूमो ऊपर। Hey there, सुबह से नाश्ता subscribe to my channel नाश्ता करवा दो and also press this bell icon. भाई कुछ सही मिला सही आ है? जा। आ गया। ये देखें ये एक नया खीरा है जो मार्केट में किसी के पास भी नहीं है। भाई रुक जा आगे यार सारा पानी दौड़ दौड़ आ रहे हैं इसमें। तस्वीर बना ली। अभी एक और है हाजी रुको। अभी इसकी ऑपरेशन नहीं हुई है। खीरे की ऑपरेशन अभी है। रुको अभी एक और है। ये है। छुपा हुआ ये भाई। देखो ये तो पत्थरों में ये ऐसा कलर कर लिया कलर ऐसा इसने। ही होता है। ये गिरगिट गिरगिट खीरा है।